ये साउंड बॉक्स का चार्जिंग पिन अंदर से टूटा हुआ था। मैंने कस्टमर को कहा ये इसमें जितना भी लगाएंगे उतना बार टूटेगा, इसलिए मैं डाटा केबल सीधा सेट कर दिया, इसमें डाटा केबल लगा दिया। डाटा केबल का जो रेड वाला है वो प्लस है, जो ब्लैक वाला है माइनस है। ये प्लस वाला को ये जो आईसी के प्लस में लगा देना है और माइनस को ग्राउंड में किसी भी जगह लगा देना है, तो ये चार्ज होगा। 100% गारंटी है। ठीक है, जितना भी इसमें लगाएंगे पिन वो टूटेगा ही, इसलिए मैं ये लगाया। चलिए मैं चार्ज में लगा के भी देखता हूँ। ये देखिए चार्ज हो रहा है। चलिए, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।